हेलो गाइस, सुबह का सभी को नमस्कार। तो आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज हम लोग आपको लेके जा रहे हैं बाबा गोरन जी के डंगा, जो नया देवस्थान बना हुआ है, वहीं पे आपको लेके चलेंगे। तो अभी आपको दिखाते हैं हम कि कौन सा रास्ता कैसे जाएंगे। तो आप बने रहिए वीडियो में। बाकी आपको मिलते हैं हम ऊपर जाके देवस्थान में, तभी आप रास्ते का मज़ा लीजिए। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. दोस्तों आप देखिए, यहाँ पे ये रास्ता जाता है जो नया बाबा शिव का दरबार बना है डंगा में। तो अभी आप देख सकते हैं, बहुत ही कठिनाई वाला रास्ता है। आप मज़ा लीजिए। और यहाँ पे आपको अभी मेरे कैमरामैन दिखाएंगे, पूरा व्यू दिखाएंगे आपको ऊपर से भी। और यहाँ पे आप दिखा सकते हैं चलिए रोड कैसा कैसा है ये। लेकिन चलने लायक है, काफ़ी गाड़ियाँ भी जाती हैं यहाँ पे। अभी आपको थोड़ा दूसरे ऊपर जाके थोड़ा व्यू दिखाएंगे। अभी आप देख सकते हैं गाइस, देखिए हम कितनी ऊपर आ चुके हैं। देखिए गाइस, गाइस देखिए पहाड़, ये नीचे खाई देखिए। एक चाचू आगे से आ रहे हैं, देखिए बोला बोला देखिए चाचू ने हाई किया। अभी आपको हम थोड़ी तेजी से लेके चलते हैं। पहले फिर अच्छा था गाइस, लेकिन अभी 4-5 दिन पहले बारिश हुई थी तो थोड़ा खराब हो चुका है। लेकिन गाड़ी चलने लायक है, काफी स्मूथ चल रही है। देखिए आप वो नीचे आपको भी बात दिखाएंगे। देख सकते हैं आप कितने हैवी टर्न है। यहाँ पे हैवी ड्राइवर कामयाब होते हैं। ये जो मेरे पीछे बैठा है इसको तो चलाना नहीं आएगा। हाँ, क्योंकि यहाँ पे टांगों का इस्तेमाल भी करना चाहिए। 4 बजे होना चाहिए, 4 बजे होना चाहिए। देखिए गाइस पहाड़ भी देखिए, क्या सीनरी है यहाँ की, मन खुश हो जाता है। बस अभी आपको नीचे का व्यू दिखाएंगे हम। तो जहाँ बाबा जी का दरबार है नीचे, वो भी दिखाएंगे। देखिए गाइस, देखिए दिख कुछ नहीं रहा है, वो सामने देखिए बाबा शिव का दरबार है, मंदिर दिख रहा है इधर से सामने। देख सकते हैं आप कैसे कैसे काट के ये रास्ता बनाया हुआ है। पहाड़ी को काटा इसको और फिर रास्ता बनाया है। अभी एक दरिया भी है हमारे नीचे, वो फिर आपको किसी दिन दिखाएंगे। हम वहाँ नहाने जाते हैं कभी कभी। अभी आप देख सकते कितना प्लेन रास्ता हो गया। और आप सीधी देखिए पैदल देखिए, ठंड भी है और धूप भी निकली हुई है। तो दिन में तो थोड़ी धूप निकल के थोड़ी गर्मी लगती है, लेकिन रात में काफ़ी ठंड हो जाती है। अभी गाइस बर्फ भी पड़ गई है। तो अभी 5-6 दिन पहले गिरी थी, लेकिन वो पिघल गई। हो सकता है अभी 4-5 दिन बाद फिर गिरे, और फिर हम आपको यहाँ दिखाएंगे जिस दिन गिरेगी। गाइस देखिए पहाड़ियाँ, और देखिए खाई भी कितनी गहरी है। देखिए कैसे टकरा रहा है आगे से, कैरेक्टर भी आ रहा है आगे। ऐसे रास्तों में आपको हैवी ड्राइवर चाहिए। और ये मेरे पीछे पापा का पड़ा बैठा है। गाइस मेरी बाजू थक चुकी है, तो आगे मिलते हैं ऊपर दरबार में हम लोग। यार देख सकते हैं आप, देखिए क्या नज़ारा है। देखिए झंडे भी लगे हैं। इधर रास्ता क्या है? देखिए गाइस, रास्ता बनाया हुआ है यहाँ से काट के, और काफी खतरनाक रोड है ये। हम गाइस जब छोटे थे तो यहाँ पैदल आते थे। अब तो बाइक कोई आ गई है तो बाइक कोई आते हैं। पहले हम पहले क्योंकि यहाँ रास्ता नहीं बना था तो हम लोग पैदल ही आते थे। और सुबह 4 बजे घर से निकलते थे और 6 बजे यहाँ पहुँच जाते थे। और फिर यहाँ नीचे नहा के फिर उसके बाद हम दर्शन करके फिर हम चले जाते थे। आप देख सकते हैं कैसे पहाड़ों के बीच में से काट के बनाया हुआ है।
गाइस आप देख सकते हैं अभी हम लोग पहुंच गए हैं बाबा शिवू के दरबार में। ये आपको दर्शन भी करवा रहे हैं हम लोग। ये है ना। काफी अच्छा यहाँ बन चुका है। अभी आपको पार्क में ले चलते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं सामने यहाँ पे क्या बढ़िया व्यू है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पार्क बना हुआ है यहाँ पे। और आप सामने देख सकते हैं व्यू। इसके पीछे जो है दरिया, काफी बढ़िया दरिया है यहाँ। सामने आप देख सकते हैं यहाँ सामने दिख रहा है बर्फ गिरी हुई है पहाड़ पे। यहाँ पे भी बर्फ गिरी थी अभी, तो अभी काफी धूप पड़ रही है इसलिए। देखो ये देख सकते हैं आप पार्क है सामने, पार्क बनाया हुआ है। और ये आपको जो मैं दिखा रहा था ऊपर से काफी बढ़िया व्यू आता हुआ। सामने आप देख सकते हैं घर भी है पीछे, और इसके पीछे भी काफी घर है कि आप देख सकते हैं काफी बढ़िया लोकेशन है। और हमारे यहाँ का सबसे बड़ा देव स्थान है ये। और एक मंदिर नीचे भी है, वो तो आप लोगों ने कई बार देखा होगा। तो अभी आपको दिखाया हमने यहाँ पे जो बाबा शिवू जी की जगह थी डंगा में, और काफ़ी बढ़िया अभी बन चुका है। अभी धीरे धीरे यहाँ पे काम चल रहा है, और आने वाले टाइम में काफ़ी बढ़िया यहाँ रोड भी बनेगा। और यहाँ काफ़ी बन ही गया है, मतलब थोड़ा ही फर्क रहा है, काम चल रहा है। तो पीछे आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया लोकेशन है ये, और देख सकते हैं। और पीछे वहाँ उस साइड में आप देख सकते हैं बहुत सारे गांव भी हैं पीछे। तो गाइज़ ये सांबा से आपको गोरन पड़ेगा कम से कम 20 किलोमीटर, और उसके बाद आपको यहाँ 2 से 3 किलोमीटर ऊपर आना पड़ेगा डंगा के लिए। तो अगर हो सके तो आप भी ज़रूर आएँ यहाँ, काफ़ी आपका मन खुश हो जाएगा। यहाँ काफ़ी शांति मिलेगी आपको। तो अभी आपको मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय श्री राम, जय हिंद, जय भारत।